हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपके लिए आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए और नज़ला, खांसी, जुखाम को जड़ से ख़त्म करने के लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें आप इन 3 दवाइयों का उपयोग करें। नंबर 1 सफ़ेद मिर्च, वो आपको लेनी है 25 ग्राम। मुनक्का 50 ग्राम बीज निकाल कर। बादाम की गिरी 25 ग्राम। सबसे पहले मुनक्का के बीज निकालें, उसके बाद उसे खरल करें। उसके बाद आपको लेने हैं बादाम। उसके बाद लेने हैं सफ़ेद मिर्च। इन तीनों को खरल कर लें। जब ये खरल हो जाए, उसके बाद इनकी छोटी छोटी चने के बराबर गोली बना ले। जब ये गोली बनकर तैयार हो जाए, सेवन करने की विधि: 1 गोली सुबह, 1 गोली शाम को मुंह में डालकर चूसनी है। इन दवाइयों से कितना ही पुराना नज़ला हो, आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। परहेज: ठंडा पानी, चावल, तली हुई चीज़ें इस्तेमाल न करें।